कुत्तों के बारे में कुछ ऐसे फैक्ट जो आप शायद ही जानते होंगे। फैक्ट नंबर 1, मनुष्यों ने लगभग 30 साल पहले कुत्ते को अपना पालतू बनाया था। फैक्ट नंबर 2, कुत्ते में 13 प्रकार के खून होते हैं जबकि हम इंसानों में सिर्फ 4 प्रकार के खून ही होते हैं। फैक्ट नंबर 3, एक औसत कुत्ता लगभग 2 साल के बच्चे जितना बुद्धिमान होता है। फैक्ट नंबर 4, इस दुनिया में सबसे बूढ़े कुत्ते का नाम मैगी है जो 30 साल की उम्र में मरा था और यह ऑस्ट्रेलिया में पाया गया है।